अस्सलाम वालेकुम भाईजान। आज मैं एक और वीडियो आपके सामने लाया हूँ जिसमें आप अपने मोबाइल पर जैसे कि कॉल आएगी तो आपका नाम पुकारा जाएगा, आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो चलो जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो लाजमी। तो आप सबसे पहले आपने क्रोम को ओपन करना है। क्रोम ओपन हो गया तो यहाँ पर आपने लिखना है नेम रिंगटोन मेकर। नेम इधर ऊपर आ गया। जैसे ही ये देखें ये आ गया है तो आपने ये वाली ओपन करनी है। ये वाली वेबसाइट आपने ओपन करनी है, FDMR ये वाली ओपन करनी है जिस पर FDMR लिखा हुआ है। इसको मैं ओपन करता हूँ तो ये देखें ये ओपन हो रही है। यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपने अपना नाम लिख लेना है जो भी है। तो मैं यहाँ पर उसामा लिखता हूँ, अपना नाम लिखा है। उसके बाद आपने यहाँ पर सर्च कर देना है। जैसे सर्च करोगे तो ये नीचे देखें, ये भी देखें ये बहुत सारे आ गए हैं। तो हमने पहले पर क्लिक किया, ये देखो। तो भाईजान नीचे आपने और ऐसे जाना है। तो ये देखें बहुत सारे रिंगटोन आपके नाम की बन गई हैं। मैं एक को ओपन करता हूँ, ये देखो। फोन आया है। उसके बाद ये वाली देखो, आपका फोन आया है, प्लीज पिक अप द फोन। ये देखें ये इस्लामिक साथ में ये जो ना बैकग्राउंड सॉन्ग भी हैं, नाते भी हैं। प्लीज पिक अप द फोन। ये देखें आपका फोन आया है, प्लीज पिक तो मैं यहाँ पर बहुत सारे आ गए हैं। तो मैं यहाँ से कोई डाउनलोड कर लेता हूँ। साथ में लिखा हुआ है सेव रिंगटोन मेकर। तो ये देखिए मैं यहाँ पर लिखा सेव रिंगटोन, यहाँ पर जाना है। और ये देखें मैं इसे ओपन करता हूँ सेव रिंगटोन पर। तो ये आपके डाउनलोड होना शुरू हो गई है। ऊपर देखें डाउनलोड हो ही गई है। आप इसे आपने ओपन कर लेना है। ये आपकी गैलरी में आ गई है, ये देखें आपका फोन आया है, ये आपकी गैलरी में आ गई है। इस तरह आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं, जो भी आपका नाम है। ये देखें। अच्छा भाईजान, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दें। तो अगली वीडियो के साथ तब तक खुदा हाफिज़।